कैसे आप लोग, आई होप आप लोग बहुत अच्छे होंगे। और मेरे पीछे देख रहे हैं आप न्यू दिल्ली रेलवे स्टेशन। और जस्ट आई वांट टू शो यू न्यू दिल्ली रेलवे स्टेशन का जस्ट बाहर का जो साइड है, मतलब एकदम मार्केटिंग वहाँ पे कितना अच्छा है। और होटल अगर आपको लेना है सही दाम में, होटल कहाँ मिलेगा, इतना दूर जाना पड़ेगा रेलवे स्टेशन से। और जस्ट आई विल एक्सप्लोर दिस मार्केट जो नियर बाय न्यू दिल्ली रेलवे स्टेशन है। और आपको खाने को अच्छा कहाँ मिलेगा ये सब इस वीडियो में एक्सप्लेन करेंगे। बट इस वीडियो में बने रहिए और वीडियो को लाइक कर दीजिए। चलते हैं, देन हम दिखाते हैं आपको पूरा नियर बाय जो लोकेशन है और होटल्स सस्ते में किधर मिलते हैं, कहाँ मिलते हैं। ठीक है, बने रहिए वीडियो में। तो ये सामने देखिए, ये है न्यू दिल्ली रेलवे स्टेशन का एंट्री गेट। और तो अभी ये मेन रोड देख रहे हैं, यहाँ से आपको व्हीकल मिलेगा जहाँ पे आपको जाना हो, जस्ट बाहर निकलिए सब कुछ मिल जाएगा। लोकेशन देन बताएंगे, होटल अगर लेना है तो किस तरह जाना होगा आपको दिखा देता हूँ। जैसे आप न्यू दिल्ली रेलवे स्टेशन से बाहर निकलेंगे तो बाहर निकलते ही आपको मेन रास्ता मिलेगा ये। इसके बाद आपको जाना है अंदर, ये जो पहाड़गंज देख रहे हो सामने, ये पहाड़गंज। इसमें जैसे ही आप जाएंगे थोड़ा देर, ये जो ऊपर लिखा है पहाड़गंज, आप इस गली में अंदर एंट्री मारना होगा आपको। एंट्री मार के एक जो वो लेफ़्ट साइड में रास्ता जा रहा है, उधर बहुत सारे होटल्स हैं और आपको रीजनल प्राइस में मिल जाएंगे, बहुत कॉस्टली नहीं मिलेंगे। आप सीधा जाएंगे तो थोड़ा ज़्यादा लगेगा, सीधा जाके राइट में जाएंगे थोड़ा तब भी ज़्यादा लगेगा। आपके लिए बेटर रहेगा कि उस वाली स्ट्रीट में जाएंगे तो हर प्राइस का आपको वहाँ पे होटल मिल जाएगा। और बाकी एजेंट बाहर घूमते रहते हैं, वो पकड़ के लेके जाएंगे आपको, उनके चक्कर में बिल्कुल नहीं आना है आपको। और बाकी एक होटल में जिसमें मैं रुका हूँ उसका रिव्यू दूंगा, वहाँ पे जाके बात भी करेंगे। और वो दिल्ली का रिक्शा दिखाया, ये दिल्ली का रिक्शा है। एक तो ई रिक्शा होता है, ई रिक्शा नहीं, ये यहाँ पे स्पेशल रिक्शा चलता है, एक ई रिक्शा के साथ साथ ऐसे तो बोला जाए ई रिक्शा कम, लेकिन इस टाइप की रिक्शा बहुत दिख रहे हैं मेरे को यहाँ पे। और एक तरीके से समझ लीजिए दिल्ली की शान है, इस टाइप के रिक्शे हैं। और अभी मैं न्यू दिल्ली रेलवे स्टेशन से सीपी की तरफ जा रहा हूँ, थोड़ा सिटी में घूमते हैं और वहाँ पे देखते हैं चीज़ें कैसी हैं, क्या है। न्यू दिल्ली से सीपी का जो डिस्टेंस है जस्ट अराउंड 1 and 1.5 किलोमीटर जैसा हो सकता है। तो रेलवे स्टेशन से आते हुए मेन रोड है, मेन रोड पे निकले तो ये कनॉट प्लेस है यहाँ पे। आप देख सकते हैं ये बड़ा रोड है एकदम। और ये माहौल तो आपको दिख ही रहा होगा, वाओ नाइस, चारों तरफ रोशनी रोशनी, रौनक ही रौनक है। और रियली आफ्टर 6 मंथ में ऐसा माहौल देख रहा हूँ तो मेरे को तो बहुत अच्छा लग रहा है, क्योंकि मैं अरुणाचल में रहता हूँ तो इतना भीड़ तो नहीं मिलता है वहाँ पे खाली एकदम पूरा, कि पॉपुलेशन बहुत कम है। बट आई लाइक दिस टाइप ऑफ पॉपुलेशन। तो अभी रियली आई एम वेरी हैप्पी टू सी दिस टाइप ऑफ क्राउड। और ये एकदम चहल पहल जो दिख रही है, रियली आई लाइक इट। अभी शायद मैं अपने डेस्टिनेशन में पहुंच गया हूं, बिकॉज थोड़ा रुके हुए हैं। और चारों तरफ से देखिए, वाह। और ऐसा सब कुछ तो मेरे को देखने को मिलता ही नहीं, रियली आई लाइक इट टू मच। मैं गलत जगह से आ गया हूँ यार शायद। अभी मैं पहुँच चुका हूँ सीपी कनॉट प्लेस। आगे कुछ जगह है, नाम भूल गया हूँ मैं, अभी वहाँ जा रहा हूँ। थोड़ा वहाँ पे घूम के फिर वापस बाद में चलेंगे वापस। अभी मैं आपको यही लोकेशन दिखा देता हूँ, कनॉट प्लेस कैसा है। ठीक है, अभी चलते थोड़ा आगे हम। और सीपी आपको कैसा लगा ये कमेंट से ज़रूर बताना है। ये अंदर भी सीपी है और मतलब ये पूरा इलाका ही सीपी का है। अभी बढ़ते हैं आगे यार। ऐसे ये सब लोकेशन ना मैं वीडियोज़ में बहुत देखे हैं, लेकिन आज पहली बार मतलब ऐसे देखने को मिला है। और सिगरेट पी रहे हैं यहाँ बैठ के लड़के लोग। फिर बोल देता हूँ ये सीपी की लोकेशन है। और वो आप देख ही रहे हैं कैसा एकदम क्या नंबर मस्त। ये सिंगिंग चल रहा है शायद यहाँ पे। अभी मैं आपको दिखा हूँ सीपी। और सीपी ऐसे तो बहुत बड़ा है, थोड़ा एरिया में, जस्ट थोड़े से एरिया में विजिट किया हूँ। और वो थोड़ा एरिया ही मेरे लिए काफ़ी था, मतलब आई वॉज रियली टू हैप्पी। मैं वो थोड़े से एरिया में घूम के तो अभी सोचा कि मैं दूसरी जगह चलता हूँ। और दूसरी जगह मेरी है तुर्कमान गेट है, तो वहाँ जाना है। तो अभी वहाँ पे जाके देखते हैं वहाँ पे कैसा है, चीज़ें क्या है। मेन रोड पे चढ़ चुके हैं और ये बड़े बड़े टावर मिलेंगे आपको, फर्स्ट क्लास। और जाता हूँ सब चीज़ें देखने। तो भैया ने एकदम फुल स्पीड से भगा रखा है, एकदम पूरा गाड़ी
मीन्स बोलते हैं दिल्ली दिल वालों का है, हज मंजिल। वाओ नाइस। ओके, मिंट रोड लाल बत्ती है यहाँ पे। तो गाइस अभी हम पहुँचे हज मंजिल और अंकल ये बोल रहे कि मोबाइल को बाहर निकाल के वीडियो नहीं बनाना है, बाइक वाला आएगा और हाथ से छीन के भाग जाएगा, मैं देखता रह जाऊँगा। तो ओके, यहाँ तो मैं पहले मतलब विजिट कर चुका हूँ जो हज मंजिल है। एक्चुअली हज मंजिल मीन्स ये यहाँ पे जो भी इंडिया से हज करने जाते हैं तो यहाँ पे कुछ शायद स्टे करने के लिए या फिर कुछ डॉक्यूमेंटेशन के लिए कुछ यहाँ पे होता है हज मंजिल में। मैं आपको बात बता देता हूँ, तुर्कमान गेट है जो हज मंजिल के सामने, जो हज मंजिल है ना इसी को आप तुर्कमान गेट समझ लीजिए, ये बोलते हैं तुर्कमान गेट। फाइनली मैं तुर्कमान गेट पहुँच चुका हूँ, लेकिन मोबाइल को थोड़ा केयरफुली रखना पड़ेगा मुझे क्योंकि कब कोई मेरे हाथ छीन के चला जाए मेरे को पता नहीं चलेगा कि मेरे हाथ में मोबाइल था कि नहीं था। अभी चलते हैं तुर्कमान गेट की साइड में। अच्छे लेटर्स में लिखा है हज मंजिल। एक्चुअली कोई गेट नहीं है यहाँ पे, इस लोकेशन को तुर्कमान गेट बोलते हैं। अभी आप जो देख रहे हैं मैं आपको बोल ही रहा हूँ कि तुर्कमान गेट है और अभी खाना भी मैं यहीं पे खाऊँगा क्योंकि मेरे को यहाँ पे हलाल खाना मिलने वाला है और जो भी मेरे को चाहिए बड़ा छोटा सब मिलेगा यहाँ पे। और मेरे पीछे बिल्डिंग देख रहे हैं, ये हज बिल्डिंग है। देखिए लोकेशन एकदम मस्त है। और अभी चलते हैं, भी खाते हैं खाना, देन खाना खाने के बाद चलते हैं वापस होटल में। देख रहे हैं ये बहुत पुरानी बिल्डिंग है, मेरे को लग रहा है ये मुगल एम्पायर के टाइम की बनाई हुई है ये बिल्डिंग और इसका तो नाम नहीं पता मेरे को। अच्छा मेरे को तो इधर ही जाना है, भूल ही गया था। अभी इधर जाकर खाना खाते हैं। तो ये पूरा मुस्लिम कॉलोनी है वैसे यहाँ पे और यहीं पे जो मेरे को बड़ा खाना चाहिए वो मिल जाएगा ईजिली। मेनू का अच्छा इसमें रेस्टोरेंट का नाम तो नहीं लिखा है और मेरे को भी नहीं पता, बाहर निकल के देखेंगे, फीडबैक देंगे आपको कैसा है खाना। बाकी मैं भी यहाँ पे ऑर्डर किया हूँ चिकन मलाई टिक्का और प्राइस भी बहुत रीजनल है। हाँ 150 में क्वार्टर होगा, 300 में हाफ और 600 में होगा आपका फुल। और अभी खा के देखते हैं, चिकन टिक्का आ गया है, फीडबैक देंगे आपको कैसा है और अगर अच्छा रहा तो फिर होटल का नाम भी देंगे आपको और ये होटल कहाँ होगा वही बताऊँगा आपको। भी खा लेते हैं जो हमारे हमको ऑर्डर किए हैं, देन मैं आपको फीडबैक दूँगा कि कैसा है। कि मैं अगर फीडबैक अच्छा हुआ तो मैं प्रीफर करूँगा आप लोगों को कि आपको यहाँ पे आना है, खाना खाना है, सस्ता है और टिकाऊ है, बनी रहेगी। का फीडबैक आप इसे समझ सकते हैं। ये भी छोड़ दिया हूँ, ये ठंडा रोटी दिया था, एकदम वर्स्ट कंडीशन है, दिस इज़ नॉट गुड। बस ये समझ जाइए ये मेरा फीडबैक है। जब क्वार्टर लिया था मैं, क्वार्टर का क्वांटिटी इतना ज़्यादा नहीं होता है, लेकिन मैं छोड़ दिया हूँ। मैं छोड़ा क्यों होगा आप समझ सकते हैं इस चीज़ को। चुका हूँ होटल का नाम है स्टैंडर्ड चिकन पॉइंट, ये लोग यहाँ पे मैं अंदर खाया हूँ, ठीक है। तो आगे से आप लोग आए तो एक बार सोच लें यहाँ पे आने से पहले। एक्सपीरियंस ये रहा है कि खाना ना एकदम वर्स्ट कंडीशन है, ये आई डोंट लाइक इट। तो वंस अगेन मैं बोलता हूँ कि इसको प्रीफर मत करता जो मेरे पीछे, तो दूसरा प्रीफर करें, दैट इज मच बेटर एज कम्पेयर टू दिस। मैं अभी आपको तुर्कमान गेट जो ये मोहल्ला है पूरा, मैं इसका फीडबैक नहीं बोलूँगा, मैंने यहाँ पे दिखा दिया हूँ। ये मेरे पीछे जो मंदिर मस्जिद देख रहे हो, ये भी बहुत पुरानी मस्जिद लग रही है और मेरे को लग रही है मुगलों के टाइम की होगी ये भी। और इसके साथ साथ ये तो भी हो गया, मैं खाना यहाँ पे खाने आया था, खाना खा लिया हूँ तुर्कमान गेट पे। और यहाँ से पुरानी दिल्ली रेलवे स्टेशन अराउंड 1 किलोमीटर और नई दिल्ली रेलवे स्टेशन अराउंड 1 किलोमीटर जैसा है यहाँ से। और देखिए मेरे पीछे मस्जिद देखिए, यही वो मस्जिद है और मेरे को लगता है मुगलों टाइम का मस्जिद बना हुआ होगा ये। और अभी मैं चलता हूँ यहाँ से न्यू दिल्ली, जहाँ पे मैंने होटल लिया हुआ है। देख लीजिए ये सब स्ट्रक्चर जो है ये मुगलों के टाइम का मेरे को दिख रहा है और इनके रिसेंटली बना हुआ नहीं है कि 50 साल पहला भी नहीं, उससे बहुत पुराना लग रहा है। इसको कहीं ना कहीं बोल सकते हैं कि ये थोड़ा नया है। वो जो पीछे मस्जिद दिखाया हूँ वो मस्जिद तो यहाँ नहीं था, पुराना मस्जिद है। तो ठीक है, अभी निकलते हैं और रिक्शा लेते हैं यहाँ से। अभी चलते हैं न्यू दिल्ली और उसके कुछ अलग रास्ते लेके जाएगा न्यू दिल्ली के लिए वो, तो थोड़ा और आपको अच्छी चीज़ें एक्सप्लोर करा देते हैं। तो गाइस मैं फिर रिक्शा में बैठ चुका हूँ तुर्कमान गेट से न्यू दिल्ली के लिए और इन्होंने 50 रुपीज़ मांगा था मुझसे, तो फाइनली बोला हूँ कि 40 रुपीज़ ले लेना। तो ये 40 रुपीज़ में मेरे को छोड़ने जा रहे हैं 1 किलोमीटर, जो कि यहाँ से न्यू दिल्ली रेलवे स्टेशन है। खूबसूरत मस्जिद और फिर ये आपका तुर्कमान गेट के अंदर ही ये सब लोकेशन आता है जो आप देख रहे हैं। ये वर्धमान कुछ है और अभी जा रहे हैं हम टूवर्ड्स न्यू दिल्ली रेलवे स्टेशन। और अभी जहाँ पे मैं हूँ ये है ओल्ड दिल्ली, ये न्यू दिल्ली में कंसिडर नहीं होता है।
ये ओल्ड दिल्ली है। और अभी मैंने बी केयर, अगर आप यहाँ पे मोबाइल लेके वीडियो बना रहे हैं तो थोड़ा केयरफुल रहना है, क्योंकि मोबाइल कब आपके हाथ से छीन के लोग लेके जाएंगे ना, पता भी नहीं चलेगा आपको, ठीक है। तो इसलिए थोड़ा केयर रहना है चीज़ों से। जब वीडियो बनाओ तो थोड़ा अच्छे से कस के पकड़ो मोबाइल को, जैसे कि मैं पकड़ के रखा हूँ। मुस्लिम एरिया लग रहा है, अभी भी मुस्लिम एरिया ही है पूरा ये है भारतीय जीवन बीमा निगम। अभी हम बढ़ रहे हैं न्यू दिल्ली की ओर, और जैसे जैसे न्यू दिल्ली की ओर बढ़ रहे हैं तो चीज़ें थोड़ा चेंजेस होती जा रही हैं। स्ट्रक्चर, रोड कंडीशंस और साफ़ सफाई सब चीज़ें चेंजेस होती जा रही हैं। ये आपको गलिया स्ट्रीट क्या लग रहा है ये कमेंट में ज़रूर बताइएगा। और वंस अगेन कि अगर वीडियो को लाइक नहीं किया, वीडियो को लाइक जरूर कर दे, और चैनल को सब्सक्राइब अगर नहीं किया, चैनल को सब्सक्राइब भी करते रहिए साथ साथ में। हम निकले हैं कुतुब रोड पे, शायद आपको दिख जाए, हमने कुतुब रोड है, अभी कुतुब रोड पे जा रहे हैं हम लोग। ये तो किसी न्यू दिल्ली रेलवे स्टेशन एंट्री गेट। और मैं यार ये तो मेरे को लगता है कि गलत लेके आ गए क्या, मेरे को तो कुछ समझ नहीं आ रहा चीज़ें कि किधर जाना है। देखो अभी रिक्शे वाले भैया ने मुझे न्यू दिल्ली रेलवे स्टेशन में छोड़ा है, लेकिन मैं यहाँ नहीं बोला था उसको, मैं दूसरी साइड में बोला था। अब वो मेरे को दूसरी साइड में छोड़ दिया है, मेरे को रेलवे स्टेशन क्रॉस करके उस तरफ जाना पड़ेगा। और 3 साल टिकट पकड़ लेगा तो वो सारा पैसा संभाल जाएगा। तो अभी एंट्री करते हैं, खैर कोई नहीं, अभी अंदर घुसते हैं। देखते हैं अंदर जाके। यार साला मैं तो गलत जगह छोड़ दिया, इसने छोड़ दिया नहीं, मतलब गलत जगह उतर गया हूँ मैं। देखा मेट्रो इधर पीछे, ये सामने ये मेट्रो है। एकदम न्यू दिल्ली रेलवे स्टेशन को इतना खूबसूरत बना दिया है ना, भयंकर लेवल का खूबसूरत खूबसूरती है। देखिए सामने। अब वहाँ से हम चलते हैं डेस्टिनेशन की और एक्चुअली मेरे को जाना था प्लेटफॉर्म नंबर 1 की साइड में, और इस तरफ पता नहीं कौन सा प्लेटफॉर्म है जहाँ मेरे को उतारा है। तो ये देखिए रेलवे स्टेशन, वो जो आप ब्रिज देख रहे हैं ना वो वाला, वो आ रहा है मेट्रो रेलवे स्टेशन से न्यू दिल्ली रेलवे स्टेशन पे। और ये गेट नंबर पे जाना है, पूछना पड़ेगा मेरे को किसी को, ऑटो वाले पूछ लेता हूँ। जाना है इधर से, मना किया है कि मेरे को जाना है सामने से, सामने ऊपर जाके राइट लेना है, फिर प्लेटफॉर्म नंबर 1 पे पहुंच जाऊंगा। वाह व्हाट ए खूबसूरती यार, माय गॉड, इट्स रियली अमेजिंग। ये समझ नहीं आती, रिक्शा वाला मेरे को क्या बोल रहा है कि 2 किलोमीटर पड़ जाएगा, जबकि इस रेलवे स्टेशन से मुझे उस रेलवे स्टेशन की मतलब इस रेलवे स्टेशन की साइड से 1 नंबर की तरफ जाना है। साला बोल रहा है कि 2 किलोमीटर पड़ जाएगा, रहने दीजिए आप, मैं वॉक करके चला जाऊँगा, थोड़ा सा विजिटिंग भी हो जाएगा। अभी चलते हैं ऊपर, फाइनली ऊपर पहुँच गए हैं और अभी जाएंगे हम। अच्छा राइट में लेना है मेरे को ना, इसने बोला था कि ऊपर जाके राइट लेना है, यहाँ पे लिखा होगा। ये सारा ये मेट्रो वाले, मेट्रो पे नई दिल्ली रेलवे स्टेशन, ये लो। ओके हाँ राइट जाना है मेरे को, देखो ये लिखा है सामने, मेरे को रेलवे वाली साइड में जाना है, राइट में। और सब कैसा लग रहा है आपको कमेंट में बताना है। वाओ माय गॉड, चलो चलें, आपको ये सब कैसा लग रहा है कमेंट में ज़रूर बताना है आपको। मतलब महीनों बाद देखने का मौका मिला है मुझे ये जो रौनक है। 16 से 1, अभी 16 से सीधा आगे जाना है 1 पे। मेरे को सीधा जाना है, अभी चलते हैं। और साला मेरा पागल बना रहा था, मेरे बोला 2 किलोमीटर पड़ जाएगा, सीधा क्रॉस करके मैं आगे जाऊंगा, प्लेटफॉर्म नंबर 1 पे निकल जाऊंगा पहाड़गंज की साइड में। लेकिन 16 से 1 नंबर पे जाना मतलब डिस्टेंस कम नहीं है, तब भी बहुत डिस्टेंस है, लेकिन ये है कि थोड़ा अच्छा लगता है ऐसे।
देखते रहिए आप, मैं वीडियो को पॉज कर करके चला रहा हूँ। फिर भी इतना लंबा ये ब्रिज बना रखा है इन्होंने, ओवर ब्रिज, और नीचे रेलवे स्टेशन पूरा। पहुँच चुका हूँ एंड पे, अभी बाहर निकलने वाला हूँ। ये 1 नंबर की साइड में बाहर निकला हूँ न्यू दिल्ली रेलवे स्टेशन पे, और जैसे एंट्री किया था वो 16 नंबर है। और 1 नंबर की साइड में मेरा होटल है, जहाँ पे मैं होटल लेके रखा हूँ। और होटल का नाम तो आई फॉरगॉट क्या है, कुछ नाम अजीब वगैरह भी है, बट एंट्री मारने टाइम पे दिखाऊंगा आपको। रूम भी दिखा दूंगा और होटल का नाम दिखा दूंगा आपको। बाहर निकल गए हम फाइनली। देखो इधर ही प्रॉपर अच्छे से मतलब बनाया हुआ है। और न्यू दिल्ली रेलवे स्टेशन का ऐसा है कि मतलब दोनों साइड से एकदम मेन लगेगा आपको। ऐसा नहीं कि एक साइड से आपको लग रहा है कि कुछ नहीं है और एक साइड पे बहुत कुछ है, नो, दोनों साइड एकदम अच्छे बनाया हुआ है। देखिए तो गाइस फाइनली मैं पहुंच चुका हूं अपने डेस्टिनेशन पे, जहां मेरा होटल है और जहां से मैं अपना जर्नी स्टार्ट किया था। तो दिल्ली का जस्ट मैं अराउंड कितना बोलूँ 0.5% एरिया कवर किया हूँ। स्ट्रीट्स दिखाया हूँ और फूड भी दिखाया हूँ और सीपी भी दिखा दिया हूँ। और सीपी पूरा नहीं, थोड़ा छोटा पार्ट दिखाया हूँ, लेकिन अच्छे वाला पार्ट दिखाया हूँ। अभी बाहर निकलते हैं। जब मैं यहाँ से जर्नी स्टार्ट किया तब देखो कितना क्राउड था, और अब रात होती जा रही है, 10 बज चुके अराउंड, लेकिन अब क्राउड कम है थोड़ा, देख लीजिए आप भी। कि फाइनली पहुँच चुका हूँ मैं अपने उस डेस्टिनेशन पे जहाँ से मैं अपना जर्नी स्टार्ट किया था। ये सामने लिखा है पहाड़गंज, आप पॉज करके पढ़ लीजिएगा, सामने लिखा है पहाड़गंज है। और जहाँ मेरा होटल है मैं यहाँ से भी जा सकता हूँ, यहाँ पे अंदर पूरा होटल ही है, और इस तरफ से रास्ता है, वहाँ से भी जा सकता हूँ। तो मेरे ये मैं अपने होटल का रिव्यू दूंगा आपको, कैसा है कैसा नहीं है। और पहला रास्ता वो न्यू दिल्ली रेलवे स्टेशन जो बाहर निकलने का रास्ता है वो सामने वहाँ पे, और उसी के सामने पहाड़गंज है। और पहाड़गंज है होटल है, बट महंगे हैं वो। और अभी जैसे आप रेलवे स्टेशन से राइट साइड में मुड़ेंगे तो थोड़ा चलना है आपको, लगभग 20 कदम, और ये लेना है आपको लेफ्ट में टर्न। तो यहाँ भी अंदर होटल है, और जो मेरा होटल है मैं वो दिखाता हूँ, फिर उसका फीडबैक भी दूंगा कैसा है। सर्विस तो ठीक ही है लड़कों की उनकी, लेकिन ऐसा लग रहा है मुझे कि न्यूली बनाया हुआ है वो होटल है। और उन्होंने 700 रुपया मेरे से लिया है एक रूम का, ठीक रूम है, और 1000 रुपये मांग रहे थे, तो बार्गेनिंग करे थोड़ा सा 700 में हुआ है। सो गाइस अभी चलते हैं अपने होटल में, और तुम्हें दिखाता हूँ मेरा होटल कहाँ है, मैं फैसिलिटीज़ क्या क्या दे रहा है वो होटल, और बाकी और स्पेसिफिकेशंस क्या है, और बाकी पहले आप लोगों को कमरे वगैरह दिखाऊंगा और सर्विस के बारे में बताऊंगा। देन आपको सजेस्ट करूंगा कि आपको आना है कि नहीं आना है वहाँ पे। अभी जा रहा हूँ अपने होटल में, उसके बाद आपको ये साइड में जाना है अंदर कॉर्नर में वहाँ पे। अब होटल का नाम क्या है वो तो अच्छा, एक रास्ता इधर से आता है जो पहाड़ रेलवे स्टेशन के सामने जो पहाड़गंज का रास्ता है वो सामने है, वहाँ से भी आप लेफ्ट टर्न लेके आ सकते हैं यहाँ पे सीधा। और अभी चलते हैं अंदर। तो होटल का नाम क्लियर नहीं दिख रहा है, होटल का नाम क्या है? ओके, होटल का नाम है हरी किरण गेस्ट हाउस। और ये होटल है जो आप देख रहे हैं सामने, हरी किरण गेस्ट हाउस। मतलब होटल तो अच्छा है, बाकी आपको रूम दिखा देता हूँ जो इन्होंने मेरे को 700 रुपीज़ में दिया है। चलते हैं अंदर। तो ऐसे लिफ्ट भी है यहाँ पे, लिफ्ट से भी आप जा सकते हैं। बाकी हम स्टेयर से चलते हैं, थोड़ा दिखाते हैं आपको। और यह है मेरा रूम, जस्ट बगल में लिफ्ट है, और मेरा रूम है ये 105। अभी चलते हैं अंदर। ये रूम के अंदर और दिखाता हूँ आपको रूम। ये लाइट्स, अब इन्होंने टीवी लगा के रखा है। टीवी पता नहीं चलता है कि नहीं चलता, कंडीशन से तो लग रहा है नहीं चलता है। और ये बेड है, डस्टबिन मिलेगा आपको, ये बेड, पिलो मिलेगा, और ये कंबल। बस रूम यही है, एक बेड आया इसमें और छोटा सा
ये मिलेगा आपको शीशा, और उसके बाद टॉयलेट बाथरूम देख लीजिए आप। बकेट शॉवर भी लगा है, सुबह को देखते हैं यूज़ करके चलेगा कि नहीं। अभी इसका पानी ठीक आ रहा है, ये तो ठीक है। ओके, और इसको सुबह को ट्राई करते हैं। शीशा लगा है बाथरूम के अंदर, कपड़ा टंगाने का मिलेगा, गीजर भी लगाया हुआ है, बट गीजर गर्म पानी देगा कि नहीं देगा सुबह को देखते हैं। ये टॉयलेट अपना इंडियन टॉयलेट है। फिर वापस आइए आप, ये रूम है। तो गाइस रूम कैसा लगा आपको कमेंट्स में बताना, और ये अब आपके ऊपर है, आप यहाँ आना चाहेंगे कि नहीं आना चाहेंगे। ये रूम मेरे को 700 रुपये में दिया इन्होंने, और बोल रहे थे 1000 रुपये, तो मैं बोला कि नहीं 1000 रुपये में नहीं जमेगा, तो फाइनली 700 में हो गया। और बाकी इससे जो अलग रूम है थोड़े बड़े हैं और थोड़ा ज़्यादा कंफर्टेबल लगेगा, उसका 1000 रुपये लेते हैं, 1000 से 1200 रुपये। और बाकी और रूम मैंने देखा नहीं, तो मेरा जो ये छोटे रूम का एक्सपीरियंस है 700 रुपया लिया है। और 700 रुपया इज़ नॉट मच मोर और नॉट लेस, मतलब ये है कि जस्ट एबोव एवरेज। मतलब ये रूम मेरे हिसाब से 500 से 600 में होना था, बट इन्होंने ये रूम दिया मेरे को 700 में, बस इनका डोंट वरी। तो अभी हम वीडियो करते हैं बंद, और वीडियो कैसा लगा और एंटायर दिल्ली आपको कैसा लगा उसको कमेंट में आपको बताना है। ज़्यादा वीडियो को लाइक कर दीजिए, चैनल को सब्सक्राइब कर दीजिए, और वीडियो को शेयर भी कर दीजिए। नाउ बहुत बहुत थैंक यू सो मच फॉर वॉचिंग दिस वीडियो, एंड नाउ बाय बाय, टेक केयर।